तो अभी हम जाने वाले हैं गाड़ी की सर्विस कराने के लिए, अपनी मेस्ट्रो की सर्विस कराने के लिए जाने वाले हैं। हम घर से निकलने वाले हैं, तो निकलते हैं यहाँ से। तो अभी हम सर्विस वाले शॉप पे पहुँच चुके हैं, लेकिन अभी दुकान वाला नहीं आया। दुकान बंद है। अपनी इस गाड़ी को सर्विस करवाना है। इसमें ऑयल, एयर फिल्टर और कार्बोरेटर का क्लीन करवाना है। देखते हैं आने के बाद, अगर हमें ऐसा लगे तो इसमें एक यहाँ पे एक बल्ब लगाने की सोच रहा हूँ। कहाँ पे लगाऊंगा वो देखूंगा, कहाँ पे लगाऊंगा। एक बल्ब लगवा दूँ यहाँ पे, ताकि जल अच्छा रहे शाम को। इस वाली लाइट से शाम को थोड़ा सा देखने में दिक्कत होती है, क्योंकि बारिश के मौसम में ज़्यादातर कुछ अच्छा दिखता नहीं है। इसीलिए देखते हैं कहाँ पे लाइट लगवाएंगे हम। बारिश अपनी गाड़ी की सर्विस चालू है। अभी हम दोनों का काम मिला है हेनू के साथ। हेनू क्या काम मिला है? इसे इसे छोलने का। इसे क्या काम करना है? इसे छोलेंगे। इसको छोलने का काम मिला हम दोनों को। क्या किसका काम मिलेगा? छोलने का काम मिला है। किसका? हमका। तो अब हम दोनों ये देख, इसके लिए भरता बनाना है। परवड़ का भरता बनाएंगे दोनों। इसको क्या करेंगे? छोलेंगे। छोलेंगे। बोलो छोलेंगे। छोलेंगे। पंजनी मारवाना पोईरा पंजुनी मारवानी पंजू मारे आ पंजू मारे हमारे आ पंजू करवानो नहीं आ पंजुनी करवानो। आई होप आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। ठीक है, तब के लिए लो मम्मी, तब के लिए टाटा बाय बाय। हमको क्या खिलाएगी? अमृत। वच्चे चिन्नी वच्चे। ये देखो हमारे पिल्ले भी आ गई खाने के लिए कुछ कुछ। और आरोग्य ही पहन इमासे भी फाचड़ा कर दूँ तो दे माने काटा के वो तो बच्चे फाचड़ा करना। हाँ, खराब हुई तो नहीं खाऊंगा। है कल ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।